हाय गाइस, देखिए अभी राधा का हम चूल बना रहे हैं। कैसा लगेगा कमेंट जरूर कीजिए। देखिएगा वीडियो, आप लोग बहुत फाकीबाजी देखते हैं। आप लोग फुल वॉच ही नहीं करते, इसलिए आजकल हम लोग वीडियो ज़्यादा नहीं बनाते। आप लोग देखता ही नहीं है वीडियो। इतना मेहनत करते हैं हम लोग को भी। आज मैं हस्बैंड का डील निकाल रही हूँ। ये तो मेरे रोज निकालते हैं, आज मैं इनका निकालती हूँ।